तो फाइनली दोस्तों मिनी जू में आज घास लगाने वाले भाई आ चुके हैं और बहुत जल्द मिनी जू में घास लग जाएगा और मिनी जू बहुत ज़्यादा सुंदर दिखेगा। भाई कहते हैं हम कुछ ही दिनों में मिनी जू में घास लगा देंगे। इधर तुराब भाई ने सभी मुर्गियों को केज में बंद कर रखा है क्योंकि ये घास को ख़राब करती हैं और उगने नहीं देती हैं। इसलिए तुराब और सुल्तान भाई ने इन्हें यहाँ पर गोट फार्म में शिफ्ट कर दिया है। उसके बाद तुराब भाई हमें बताते हैं कि हम इस जगह पर अपना एक मुर्गी और चिकन का घर बनाने वाले हैं जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर दिखेगा। सारी तैयारी हो चुकी है। उसके बाद सिप्तान भाई सभी मुर्गियों को पकड़ कर केज में बंद करने लग जाते हैं और फिर बड़े बतखों को भी बड़े केज में बंद कर देते हैं। उसके बाद तुराब और सिप्तान भाई इन्हें छत पर ले जाते हैं और मास्टर केज में शिफ्ट कर देते हैं। अब ये जानवर कुछ दिनों के लिए यहीं रहेंगे।